ये देखिए कितनी मज़े की आवाज़ आ रही है इसमें से। ये मैंने पैक करवा लिए हैं, घर जाके कर लेंगे खुद ही इनको। माशाल्लाह गाहक ते ला पाए हुण। माशाल्लाह गाहक ला पाए तड़ा तड़ा। ये मसाला तैयार कर लेते हैं गाहक के आने से पहले, तो जब गाहक आ जाता है फिर प्रॉब्लम नहीं होती, साथ साथ बना के लगाते रहते हैं। ये मिर्च वाली चटनी है, ये दही की।